समस्त नमस्कार। ए वीडियो आम देखा कॉपीराइट लॉ जो आमर इंडिया रे अच्छी तार किसी पॉइंट आम डिस्कसन करवा तार ड्यूरेशन ता टाइम आर आइडिया और एक्सप्रेशन भितर कौन डिफरेंस रहा यहाँ आम डिस्कसन करवा चलतु। ओवरव्यू ऑफ द इंडियन कॉपीराइट एक्ट 1957। कॉपीराइट लिटरली मीन्स द राइट टू कॉपी और क्रिएट ए डुप्लिकेट जोटा को जी इन्वेंट कर राइट थी राइट टू कॉपी एंड क्रिएट ए डुप्लिकेट तो आम कॉपीराइट कहवा। इट इज एन ऑटोमेटिक राइट दैट बिलोंग्स टू क्रिएट एन ओरिजिनल वर्क। एटा गोटे ऑटोमेटिकल राइट जोटा कि क्रिएटर तार निजर वर्क को प्रोटेक्ट करवा। एंड एग्जांपल रहा द एन इंस्पिरेशनल बुक रिटन यूजिंग ओन आइडिया। द क्रिएटर हैज द एक्सक्लूसिव right to share, reproduce and control how their work is used. Creator जे कि ओनर थिबो has exclusive right to share, reproduce and control how their work is used. तार जो प्रोडक्ट होइथिबो तार एक्सक्लूसिव राइट ताको शेयर करबा कि रिप्रोड्यूस करबा किंबा कंट्रोल करबा ता वर्क ऊपर एटा होची क्रिएटर बा ओनर ऊपर राइटर होची। इफ समवन वायोलेट द राइट जदी ता इन्वेंशन करूथवा प्रोडक्ट उपरे वर्क उपरे जदि अन्य कहीं कब्जा करुच्ची ताकू नहीं कि मॉनिटरी पर्पस में यूज करुच्ची बिना ता कंसेंट रे बिना ता अप्रूवल तो से द इंडियन कॉपीराइट एक्ट 1957 प्रोवाइड्स लीगल प्रोटेक्शन दौर। हिस्ट्री देखिए हिस्ट्री बैकग्राउंड एंड स्ट्रक्चर। बिफोर दिस एक्ट द इंडियन कॉपीराइट एक्ट ऑफ 1914 वाज इफेक्ट। आमर जो एबे जो एक्ट आसी 1957 कि पूर्व गोटे कॉपीराइट एक्जिस्ट करथला जोटा कि आम ब्रिटिश समर द इंडियन कॉपीराइट एक्ट 1914 रे। एबे जो आम एक्ट अच्छी एबे करेंटली से 1957 रे पास होता जोटा कि एनफोर्स होता जनवरी 21 1958 रे। 1957 रो एबेठू 6 थर आमेंडमेंट हो सारी। लाटेस्ट आमेंडमेंट 2012 होता। ये एक्ट 15टा चैप्टर अच्छी और 79 सेक्शन अच्छी। डेफिनेशन एंड एक्सक्लूसिव राइट जोटा कि सेक्शन 14 ऑफ इंडियन कॉपीराइट एक्ट 1957 सेक्शन 14 डिफाइंस कॉपीराइट एज एन एक्सक्लूसिव राइट ग्रांटेड टू द ओनर। ओनर को एक्सक्लूसिव राइट प्रोवाइड करुच्ची। से राइट गुड़ा कौन रहा मेकिंग कॉपीज ओनली द ओनर और समवन दे ऑथराइज कैन मेक द डुप्लिकेशन। जदि कौन प्रोडक्ट ओनर तैयारी करुच्ची तो ता पाखर ही राइट अच्छी से प्रोडक्टर कॉपी से बन पार ना क्या जब ऑथराइज कर सी से डुप्लिकेशन बन पार। आउ डिस्ट्रीब्यूशन जदि कथा आसो तो ओनर डिसाइड हु कैन शेयर और सेल द वर्क। तो ओनर ही डिसाइड कर क्या शेयर कर क्या सेल कर। अडॉप्शन कथा जब आस तो ओनर कंट्रोल इफ द वर्क कैन बी चेंज्ड इनटू डिफरेंट फॉर्म्स। ओनर सब प्रकार चेंजेस को भी कंट्रोल करिवो को जगह चेंजेस हम को फॉर्म में चेंजेस हम ये सब ओनर ही करिवो। पब्लिक डिस्प्ले द ओनर मैनेज हाउ द वर्क इज डिस्प्ले टू द पब्लिक। जदि कौन मूवी जने क्रिएट कला तो ओनर ही डिसाइड करिवो को हिसाब रे प्रोड्यूसर जे कि ओनर थिवो से डिसाइड करिवो जे को हिसाब रे हमें डिस्प्ले करिया पब्लिक को। ठीक अछि। प्रोटेक्टेड वर्क सेक्शन 13 कौन रोज कॉपीराइट एक्ट 1957। द एक्ट प्रोटेक्ट सेवरल कैटेगरी ऑफ ओरिजिनल वर्क। जो ओरिजिनल वर्क को एक्ट प्रोटेक्ट करुच्ची से वर्क गुड़ाक देखा। लिटरेरी वर्क भितर आम रहा बुक आर्टिकल्स पोएम्स एंड कंप्यूटर सॉफ्टवेयर्स। ड्रामाटिक वर्क भितर रहा स्क्रिप्ट्स ड्रामा एंड स्टेज प्लेज। आर्टिस्ट वर्क रहा पेंटिंग्स ड्राइंग ये सब जो वर्क रहा। सिनेमाग्राफी फिल्म मूवी टेलीविजन शोज ये सब रहा। साउंड रिकॉर्डिंग ऑडियो रिकॉर्डिंग एंड म्यूजिक ये सब जिनस रहा प्रोटेक्टेड वर्क जो सेक्शन 13 डिफाइन कराई जोटा कि कॉपीराइट अंडर आसूची। इन्फ्रिजमेंट एंड रेमेडीज जदि तुमर कौन प्रकार क्रिएट करिथिबा सब्सटेंस कि क्रिएट करवा थिंग्स को जदि किए मिसयूज कला। If someone reproduce or profit from your work without permission, the law provides both civil and criminal remedies under section 55, 63. Section 55 and 63 provide करुच्ची civil आउ criminal remedies जोटा कि तुम आर्टिकल धरा जो तुम कौन बनई जिन को जब किए मिसयूज कला जदि से नहीं कि प्रॉफिट कमेला बिना तुम परमिशन ले तो तुम बाहर कौन कौन रेमेडी अच्छी।
तो सिविल रेमेडी इंजेक्शन अच्छी जोटा कि कोर्ट ऑर्डर टू स्टॉप अनऑथराइज कॉपी जे कॉपी करुथुव तुम सब्सटेंस को तुम आर्टिकल को तो से कोर्ट इंजेक्शन दे पारे सिविल रेमेडी डैमेजेस कंपनसेशन फॉर द लॉस सफर्ड जोटा कि तुम लॉस जी परिमाण तुम पाई कंपनसेशन मिल अकाउंट ऑफ प्रॉफिट क्लाइम द प्रॉफिट द इन्फ्रिजर मेड फ्रॉम द वर्क जे भी टोटाल तुम से वर्क रे जहाँ भी से इनकम कर तुम क्लाइम कर डेलीवरी ऑर्डरिंग द इन्फ्रिजर टू रिटर्न द रिप्रोड्यूस मटेरियल माने तुम डेलीवरी कर जहाँ भी से नहीं जाइथिबो तुम ये से रिटर्न कर क्रिमिनल रेमेडी कौन है नोइंग इन्फ्रिजमेंट इज ए क्रिमिनल ऑफेंस पनिशेबल बाय अप टू 3 years ऑफ इन्फ्रिजमेंट एंड अप्रोप्रिएट फाइन आउ जदि क्रिमिनल रेमेडी रहा ताने 3 वर्ष यार सजा अच्छी सहित फाइन पे अच्छे रजिस्ट्रेशन एंड ग्लोबल प्रोटेक्शन ऑटोमेटिक प्रोटेक्शन कॉपीराइट हूँ गोटे ऑटोमेटिक प्रोटेक्शन जोटा कि तुम जदि रजिस्ट्रेशन न कर भी तुम बाय डिफॉल्ट तुम प्रोटेक्शन पाइब कॉपीराइट प्रोटेक्शन इज ऑटोमेटिक द मोमेंट ए वर्क इज क्रिएटेड जिते कौन वर्क क्रिएट हो जिनस क्रिएट होते तुम कॉपीराइट तुम उपर इम्पोज हो जाऊँगी रजिस्ट्रेशन इज ऑप्शन नॉट मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन गोटे ऑप्शनल न मैंडेटरी नहीं किंतु रजिस्ट्रेशन कहीं करवा दरकार ऑल्दो ऑप्शनल रजिस्ट्रेशन इज हाईली रिकमेंडेड बिकॉज इट सर्व एंड सॉलिड प्रूफ ऑफ ओनरशिप इन कोर्ट जदि तुम कौन प्रकार कॉपीराइट तुम कौन किए चोरी करुच्ची कि तुमको तुम क्रिएट कर आर्टिकल को कि सब्सटेंस को सी नहीं शो करी प्रॉफिट ये करुच्ची तो सेठी तुमको शो करने इजी हे जब तुम रजिस्ट्रेशन कर ठीक अच्छे से रजिस्ट्रेशन टा करा जाए ये आम देखा ओनरशिप जोटा कि आम फास्ट ओनर सेक्शन 17 डिफाइन कराई जी कि जनरली ऑथर इज द फास्ट ओनर किए जोटा कि सेक्शन 17 डिफाइन कराई असाइनमेंट सेक्शन 18-19 डिफाइन कराई ट्रांसफरिंग ओनरशिप तुम ओनरशिप ट्रांसफर कर कौन कौन रिक्वायरमेंट्स अच्छी ट्रांसफर करने तुम जहाँ भी बनईच ट्रांसफर कर रिक्वायरमेंट मस्ट बी इन राइटिंग जदि तुम ट्रांसफर कर राइटिंग रहा दरकार साइंड बाय ओनर ओनर साइन दरकार एंड स्पेसिफिक ड्यूरेशन एंड टेरिटोरी जोटे को एरिया रे से माने जिनसटा को ये करिबार तुम यूज करि परिबे एवं सेफ्टी स्पेसिफिक ड्यूरेशन माने केते ड्यूरेशन केते दिन पई से ड्यूरेशन करबे वर्ष 2 वर्ष किबा एरिया रे सेटा सब स्पेसिफाई एवं सब रिटन आकार रे हेबा दरकार किंतु जदि तुमे टाइम न लिखछ स्पेसिफाई न करछ किंतु बाय डिफॉल्ट एटा ड्यूरेशन 5 ईयर बनी कंसीडर कर जो इंडिया भीतर ठीक अच्छे इफ नॉट स्पेसिफाइड टाइम ड्यूरेशन इज 5 years ठीक अच्छे ड्यूरेशन ऑफ कॉपीराइट जदि आम लिटरेरी ड्रामाटिक म्यूजिकल आर्टिस्ट देखा ड्यूरेशन ऑफ कॉपीराइट कौन रहा लाइफ टाइम ऑफ ऑथर जेते पर्यंत बंची जेबेठू बनई ऑथर जेते पर्यंत बंची तो सेते पर्यंत रहा सहित प्लस 60 years स्टार्ट फ्रॉम द ईयर ऑफ द फेलिंग डेट जिते से डेथ हो तो 60 years पर्यंत धरा जाऊ जड़े 40 वर्ष कौन जिन इन्वेंट कले धरा जाऊ सी 70 वर्ष पर्यंत बंचिले 70 वर्ष 40 प्लस 30 years तो रहा जिते पर्यंत लाइफ टाइम पर्यंत मरवा पर 70 वर्ष मरिया पर आउ 60 years मरवा पर 60 years तांकर कॉपीराइट रहा ठीक अच्छे आ फिल्म साउंड रिकॉर्डिंग गवर्नमेंट वर्क सी हूँ 60 years फ्रॉम द पब्लिकेशन जो 60 years जब मूवीटा बाहर 60 years पर्यंत तार कॉपीराइट ये अनोनिमस वर्क जदि कहार वर्क तुम जापार तार ओनर कि ऑथर कि आम जापार तो तांकर भी 60 years फ्रॉम द पब्लिकेशन जब जना पड़ा है ठीक अच्छे से 60 years धन्यवाद यहाँ थिला कॉपीराइट किसी सिंपल जानिबा जिनस तो जो मानक अन्य किसी ये जानापी चाहूच तो निश्चित भाव मेसेज करिए मु अन्य लॉ वीडियो बनैबी धन्यवाद।